To everyone, and I welcome each one of you on behalf of PHF family. Today is our 10th lecture of our sessions Guruvar with Guruji. So I'm very happy to introduce our speaker, our beloved Guruji, though he hardly looks like Guruji. He's very young and doesn't behave like Guruji. He's young, he's passionate, and he's dynamic, Dr. Liaqat Namole, sir. He has a rich experience of over 27 years, and he has taken more than 300 seminars online and offline. He's the author of the book Humanopathy, and he has passed out from Motiwala Medical College, and we were, you know, together in the same college. We are colleagues, and his lectures are really different because he speaks his heart. And to understand him, we need to really hear from our own heart. So let's tune in to this session because he has something very interesting to share with all of us. So friends, let's welcome Dr. Liaqat Namole, sir, with a very big round of applause. Please clap loudly, everyone. So welcome, Liaqat. Thank you. Today's day is very special, actually, guys, because today is late Dr. Vijayakar's birthday also, and my friend Dr. Maan sir's birthday is also there today. So let's pay tribute to Dr. Vijayakar sir. He's physically he's not with us, but his teachings are there with us. He has inspired many of the homeopaths in India and worldwide, and he has given quite many new rubrics and new additions to the repertory, and he has taught us the importance of GNM also. I think he was the man first who in India used GNM very effectively in homeopathy. So I had the honor of being with sir for some time when sir was my senior in MD in BEED. Actually, he was 1 year senior to me. So, sir had conducted some seminars in BEED, and I happened to be with him for that time. And a few times I happened to show him certain patients, and through that also I have learned quite many things from sir. And from sir's books also, we get to learn quite many things, and very dynamic, very very dynamic and very confident homeopath. We lost him early, seems like that. But then destiny is destiny. God has his own plans. So it's a special day today, guys. So let's start. Last time we could cover, I think, till gallstone, right? And sciatica. Ana, Pranita? We finished sciatica last time. Yes, sir. Now yes, that sir. we are talking about acutes and the patients we see in general practice. That is day-to-day practice. You know, I never call myself as a consultant. I would never like to be. I'm always a general practitioner. Right? So let's start with now it's the season of fevers, right? So I also had fever last week. I was on bed for 3 days last week, and my sister treated me. Dr. Manisha, Dr. Pranita, and Dr. Tabasso, all of these three musketeers. They treated me very well, and I came out of the fever immediately once I took the right remedy. Okay. So now it's the day, it's the time of dengue. What is dengue actually? Can anybody tell me what happens in dengue? So platelets, what happens if platelet down? What is the internal bleeding start? Internal and external. Mainly what we are worried about is the bleeding in the vital organs, right? So bleeding hai na, matlab kya hota hai ki khun behna shuru ho jata hai. To sabse zyada khun behne ki baatein hum log kahan pe karte hai? common day to day life mein खून बहने का एक तो फीमेल्स में मेंस्ट्रुएशन टाइप होता है, बट इट्स अ नेचुरल फ्लो, राइट? बट देन पीआर ब्लीडिंग और हम लोग क्या कहते हैं उसको, इडियम्स में हम लोग कहां पर खून ये शब्द इस्तेमाल करते हैं, खून पसीना,
है ना, अपने लोग क्या होते हैं, खून पसीने की कमाई, है ना, सबसे पहला शब्द हमारा यूज होता है खून पसीने की कमाई, फिर आपके लिए इतना खून जला रहा, फिर अपन बोलते हैं गुस्से में तू क्यों खून जला रहा है भाई, है ना, फिर कुछ कभी कभी हम लोग बोलते हैं कि खून के आंसू रो रहा हूं मैं, राइट। सो इन तीन जगह पर हमारा ब्लीडिंग का ज्यादा ताल्लुक आता है, आंसुओं में दिल जलाना, खून जलाना एक होता है, राइट, और खून पसीना मतलब बहुत ज्यादा क्या करना, उसको कष्ट करना, बहुत ज्यादा एग्जर्ट, ओवर एग्जर्ट करना, यहाँ पर हम लोग इस्तेमाल, और मेहनत है ना, और उसको हम लोग रोक नहीं पाते, ठीक है ना। आपने अगर देखा होगा जब शुरू में डेंगू जब आया था, तो जहां जहां पर अकाल पड़ता है, जहां जहां पे ड्रॉट है, ऐसे एरियाज में हमने देखा था डेंगू बहुत ज्यादा फल्मिनेंट था। तो वहां पर आप देखो, वहां पर जो खून के बांध, मतलब खून बह रहा है और उसको रोकने के लिए प्लेटलेट नहीं, आप समझ रहे हो, मतलब वहां पर ऑलरेडी अकाल है और लोगों को खाने को नहीं मिल रहा है और उसको कोई भी रोकने के लिए नहीं, देयर इज नोबडी। ब्लीडिंग जब होता है तो उसको उसको क्या कहते हैं, सेल जब कम होते हैं, तो व्हाट इज द साइंटिफिक वर्ड यूज फॉर ब्लड लॉस, द थिंग्स दैट हैपन आफ्टर ब्लड लॉस, कैन एनीबडी टेल मी, देयर इज अ वर्ड फॉर दैट, कोई बोल सकता है क्या, व्हाट इज द वर्ड दैट वी यूज, हीमोफीलिया सिंपल वर्ड, ब्लड ब्लड लॉस, डेबिलिटी, हिमोर्जिक एनीमिया, वाइटल डेबिलिटी, ओके, लॉस ऑफ वाइटल एनीमिया, ओके, लॉस ऑफ वाइटल, दिस इज सिंपल, जस्ट सिंगल वर्ड, वर्ड, वन वर्ड स्टार्ट विद बी, हिमोरेजिक शॉक, वन वर्ड स्टार्टिंग विद डी, डी, एबीसीडी वाला डी, डॉन वाला डी, डेबिलिटी, नो, डेबिलिटी इज वीकनेस बेटा, इट इज कॉल्ड डिप्लीशन, डिप्लीशन, इट इज कॉल्ड डिप्लीशन, डिप्लीशन, है ना, DEPLETION, डिप्लीशन, है ना, डिप्लीशन सबसे पहले आता है वहां पर। आप देखो अगर आप हाँ डिप्लीटेड, है ना, बोलते हैं आई वॉज डिप्लीटेड ऑफ लव, आई वॉज डिप्लीटेड ऑफ वॉर्म्थ, ऐसा भी बोलते हैं, आपने अगर सुना होगा अच्छे से, अगर आप इफ यू रीड, आई टेल यू टू अंडरस्टैंड होम्योपैथी, टू अंडरस्टैंड माइंड, टू अंडरस्टैंड एनीथिंग, यू हैव टू हैव द नॉलेज ऑफ वर्ड्स। आप कृपया आप अच्छी अच्छी नॉवेल्स पढ़ें या फिर थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, ये है थ्रोम्बोसाइटोपेनिया, आप सुन नहीं रहे हो शायद, डिप्लीशन वर्ड बोला मैंने, डिप्लीशन, DEPLETION, डिप्लीशन। तो इफ यू कैन रीड गुड बुक्स, यू विल गेट, इफ यू रीड इंडियन एक्सप्रेस स्पेशली, उसका एडिटोरियल अगर आप पढ़ोगे तो उसके अंदर आपको बहुत अच्छे अच्छे इंग्लिश के वर्ड्स का इस्तेमाल आपको मिलेगा। ओके, तो डिप्लीशन के लिए उसके बाद में इंसान कायमे जाता है ज्यादातर, अगर सडन ब्लड लॉस होता है, पेशेंट ब्लड अगर डिप्लीशन में जाता है तो सबसे पहले क्या होता है, कोई बता सकता है, एक तो आप शॉक बोल रहे हो और क्या बोला आपने, डेबिलिटी होता है, और क्या चीज होती है, कोमा, कोमा, उसके पहले कोमा, उसके पहले, उसके पहले कॉमन चीज है, फीवर में सबसे कॉमन चीज क्या है, चलो वीकनेस आती है, कॉमन, व्हाट इज द कॉमनेस्ट थिंग दैट हैपेंस इन फीवर, वीकनेस, डिलीरियम, डिलीरियम, वेरी गुड, वेरी गुड, वी आर स्केयर्ड ऑफ डिलीरियम, राइट, गांव में बोलते हैं ना कि दिमाग क्या बोलते हैं, बुखार दिमाग में चला गया। तो सबसे मेन चीज दैट वी हैव टू लुक फॉर इन फीवर, इन ब्लीडिंग, इन एनी कंडीशन इज डिलीरियम। सो नाउ इफ यू गो टू सिंपल रूब्रिक, डिलीरियम, डिप्लीशन आफ्टर, देयर इज ओनली वन रेमेडी, चाइना। इफ यू सी द रूब्रिक, डिलीरियम, डिप्लीशन आफ्टर, ओनली रेमेडी चाइना, ओके, एंड इफ द एग्जॉशन इज एक्सेसिव देन देयर आर टू रेमेडीज, यूपेटोरियम पल्पोरिएटम एंड चिनेनमार्स,
there is a rubric, delusion cannot endure such utter. Delusion cannot utter such. Care over here. Cannot endure. Frustration. Prostration. Delusion. Frustration cannot utter such. Delusion. Prostration cannot endure such utter prostration. मतलब इतना prostration में जाता है इंसान कि उसको लगता है कि मैं अभी ये कमजोरी सहन नहीं कर सकता. सादा लफ्ज उसके अंदर. सर बहुत कमजोरी है, अब सहन करने की ताकत नहीं रही. ये शब्द आपको कितने बार मिलते हैं फीवर के अंदर सुनने को? सिर्फ शर्त यह है कि पेशेंट ने वीकनेस के बारे में बोलना चाहिए, नॉट द रिलेटिव. उसमें सिंपल ये है, चिरनम आर्स को जो है बातें पसंद नहीं आती है और यूपेटोरियम चाहता है कि लोग उसके साथ में बातें करें. बस ये इसका बेसिक डिफरेंस है. चिरनम आर्स डजंट लाइक पीपल टॉकिंग टू देम एंड यूपेटोरियम वॉन्ट्स कॉन्वर्सेशन. एक रूब्रिक है कॉन्वर्सेशन एमरेट्स, जिसके अंदर यूपेटोरियम पर लिया था. और एक रेमेडी आजकल जो मुझे बहुत ज्यादा डेंगू में लगती वो है हेमेमेलिस. हेमेमेलिस में और स्टेफिसेग्रिया, दीज आर द टू रेमेडीज. आई एम टॉकिंग अबाउट वेरी कॉमन रेमेडीज, ओके. आप इसी को मत ढूंढो, बट ये अगर आती है तो बहुत ज्यादा आपको, मतलब आई टेल यू ऑलमोस्ट 70-80% ऑफ योर डेंगू केसेस, आई टेल यू पल्सटिला, हेमेमेलिस, स्टेफिसेग्रिया, आर्सेनिक, सेपिया, यूपेटोरियम, चिन्नमार्स, चाइना, इंसेनिक और कार्सिनोस, ये रेमेडीज से निकलती है, ठीक है. हेमेमेलिस में क्या होता है ना, हेमेमेलिस और स्टेफिसेग्रिया के अंदर कहीं ना कहीं उनका इंसल्ट हुआ होता है. हेमेमेलिस को रिस्पेक्ट चाहिए होता है और स्टेफिसेग्रिया बहुत ज्यादा सेंसिटिव टू इंसल्ट होता है. तो इंसल्ट प्लस मॉर्टिफिकेशन, ये स्टेफिसेग्रिया मिलेगा. हेमेमेलिस में इंसल्ट रहेगा, उसको खुद को रिस्पेक्ट डिजायर रहेगा. हेमेमेलिस का ऐसा होता है, हेमेमेलिस बोलता है कि मेरी बात, मतलब एक रूब्रिक है डिल्यूजन, ही एक्सपेक्ट्स हिज ओपिनियन टू बी ऑन, ऐसा है वो. ओपिनियन एक्सपेक्ट, देखो रिस्पेक्ट, respect things he earns. Only remedy is complete में अगर आप जाके respect things he earns. ये है हमें मेलिस. तो जो बंदे को लगता है कि मैंने respect कमाया हुआ है और मुझे respect नहीं दिया जा रहा है, वहां पर हमें मेलिस आता है. स्टेफिसेग्रिया में ये होता है कि उसको मन मार के वो react नहीं कर पाता है. कोई भी गुस्सा, किसी ने भी insult किया तो react नहीं कर पाता, उसके अंदर वो हिम्मत नहीं होती बोलने की. या उसमें ये होता है कि वो जब हर्ट हो जाता है इमोशनली हेमेमेलिस, तो जवाब में अपना स्टेफिसेग्रिया तो जवाब नहीं दे पाता है. तो ये स्टेफिसेग्रिया का पंगा होता है, ठीक है. सीमा सर को फोन दो, पेन दो. हेमेमेलिस आर्सेनिक का तो आपको सबको पता है, रेस्टलेसनेस वगैरह. सेपिया ऑल्सो सेम. सेपिया आर्सेनिक, सेपिया में मैंने डेंगू हो नहीं हो, लो प्लेटलेट बार बार देखा है. वेदर द पेशेंट इज पॉजिटिव, वेदर द पेशेंट इज डेंगू पॉजिटिव और नो, आई हैव सीन सेपिया सफर फ्रॉम सच कंडीशंस बिकॉज ऑफ अनहैप्पीनेस इन द मैरिज. ओके, आई हैव सीन, दिस इज माय पर्सनल एक्सपीरियंस अबाउट द क्लिनिक एंड ऑफ कोर्स अदरवाइज ऑल्सो. सो सेपियाज are having very unhappy marriages. They do not get the love. They don't get the, they are being sort of, you know, like, उनको बोल के कुछ और बोल के शादी की गई है और उनके साथ में वो धोखा होता है और उनसे काम करवाया जाता है बहुत ज्यादा. ये एक चीज मैंने सेपिया में देखा हूँ. उनको जो एक फैमिली में जो प्यार मिलना चाहिए वो नहीं मिलता है ना. डिलीजन सराउंडेड बाय dead bodies or something. एक वो और कार्सिनोसिन I have used is for patient is very superstitious. हम लोग का पंगा क्या हो जाता है ना कि हम लोग superstitious और body एक बोला
तो हमारे मन में रस्टॉक्स आता है, जबकि एक रेमेडी है जो सुपरस्टिशन में हम बहुत कम यूज करते हैं, वो है कार्सिनोसिन। ओके, तो कार्सिनोसिन आई हैव सीन इफ यू फील लाइक गिविंग रस्टॉक्स एंड इफ इट अदरवाइज इफ योर रस्टॉक्स डजंट हेल्प देन यूज कार्सिनोसिन प्लीज। ओके, कार्सिनोसिन का मतलब अदर इंडिकेशंस ऑफ कोर्स आर देयर, बट रिमेंबर सुपरस्टिशियस इज वन ऑफ द सुपरस्टिशियस इज द मेन इंडिकेशन ऑफ कार्सिनोसिन। सेकेंड, द पैनिक इज वेरी मार्क्ड इन कार्सिनोसिन। ओके, द पैनिक दैट वी सी इन एक्विनाइट, द पैनिक दैट वी सी इन आर्सेनिक इज इक्वली मार्क्ड इन कार्सिनोसिन। अगर आप पैनिक अटैक्स ये रूब्रिक अगर देखोगे तो उसमें भी आपको कार्सिनोसिन मिलेगा। फियर सडन पैनिक अटैक्स, उसमें भी आपको कार्सिनोसिन मिलेगा। दीज आर द मेजर रेमेडीज। ओके, बाय एंड लार्ज आई एम नॉट सेइंग ओपीएम, ऑफ कोर्स एवरीबॉडी नोज दैट द पेशेंट इज पे कमेटोस डजंट कंप्लेन। ओपीएम का क्या है ना मेन, दे डोंट कंप्लेन, जस्ट लाइक हायोसेमिस, हायोसेमिस इनडिफरेंट, कंप्लेन डज नॉट, है ना। देयर आर टू रेमेडीज हु डोंट कंप्लेन इन फीवर, इन अक्यूट कंप्लेंट्स, इनडिफरेंस, कंप्लेन डज नॉट। अगर आप देखोगे तो दीज आर द मेजर रेमेडीज, हायोसेमिस, ओपीएम, फिरोस्ट्रामोनियम तो है उसमें, कैल्शियम स्ट्रामोनियम भी है, लेकिन मेजर रेमेडीज दैट वी यूज इन कंडीशंस वेयर पेशेंट डू नॉट कंप्लेन इज ओपीएम एंड हायोसेमिस। ओपीएम में मेन क्या होता है ना कि बस मुझे पड़े रहने दो, कैसा है कुछ ठीक है, उसको तकलीफ भी हो रही तो कैसा है, मुझे पड़े रहने दो। ओके, और हायोसेमिस का ये होता है कि बस उसको कुछ लेना देना नहीं, वो बस पड़े रहते। ओके, ओपीएम के चेहरे पर आपको थोड़ा सा एक कंटेंट वाला फील आएगा, एक इंडिफरेंट वाला फील आएगा। हायोसेमिस में होता है फियर होता है इंजरी का, हायोसेमिस में ज्यादातर एक फियर आएगा, दूसरा हायोसेमिस में अफेक्टेशन आएगा, है उसने होता है मैं ठीक हो जाऊंगा। ओके, ये है जो होता है ना, है उसने होता है, दिस इज अफेक्टेशन। बहुत से लोग आपको मिलेंगे ना स्टेमोनियम में भी अफेक्टेशन बहुत मिलेगा, टेंशन आ रहा है, नहीं नहीं क्या, सब लोगों को जो हो रहा है वो अपने को होगा, ऐसा बोलते हैं लेकिन अंदर से, लेकिन डॉक्टर साहब क्या लगता है आपको क्या होगा, ऐसा हायोसेमिस बोलेगा। हायोसेमिस फट्टू रहता है लेकिन चेहरे पे नहीं बताएगा। ये तीन रेमेडीज मैं बहुत ज्यादा यूज करता हूँ, जनरल प्रैक्टिशनर्स को बोलता हूँ, हायोसेमिस, ओपीएम, स्ट्रामोनियम। स्ट्रामोनियम आपको आपके पास आएगा, तकलीफ हो रहा है, हाँ सर फीवर हो रहा है, बदन दर्द बहुत दुख रहा है सर, ऐसा ऐसा करके बताएगा, है ना, इधर दुख रहा है, देखो ना इधर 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 पता नहीं क्या है, आपको पूछते हैं कि टेंशन आ गया है, टेंशन नहीं, फिर धीरे से बोले सर कोई टेंशन की बात नहीं ना, लेकिन समझ गए ना, तो वो लाइट डिजायर भी करेगा, एट द सेम टाइम ही विल हैव दैट अफेक्टेशन एंड दैट ग्रोपिंग, पता नहीं क्या हो रहा है सर। और हायोसेमिस में मेन रहेगा फियर ऑफ इंजरी और फियर बिट्रेयल, मतलब सर क्या करूं, कुछ चेक वेक करना है, हॉस्पिटल तो एडमिट करना नहीं पड़ेगा ना, अब देखो ना सर आपके भरोसे पे ले रहा हूं मैं, नहीं तो आप बोलते तो चेक वेक कर लेता हूं, एडमिट होना है तो एडमिट होना है तो बोल दो। ओके, तो हायोसेमिस इज इन सर्च ऑफ सेफ स्पॉट, हायोसेमिस इज ऑलवेज इन सर्च ऑफ सेफ्टी। ओके, इसके लिए वो ज्यादातर भी आप अगर हायोसेमिस देखोगे तो वो बड़े हॉस्पिटल में जाना पसंद करेंगे। ओके, हायोसेमिस बड़े हॉस्पिटल में जाना पसंद करता है, क्यों, क्योंकि वहां पर सारी सुविधाएं होती है। अरे ये कौन है, इनको म्यूट करो, ये कौन है, सायरा तांबोली, हाँ प्लीज आप लोग बीच में अनम्यूट मत किया करो, मैं डिस्टर्ब हो जाता बेटा, फ्लो चला जाता है ना, ठीक है। तो दीज आर द थिंग्स दैट वी सी, देन नेक्स्ट थिंग दैट वी हैव टू सी, दैट वी हैव टू लुक फॉर आफ्टर डिलीरियम इज द सेप्टिसेमिया। ओके, सेप्टिसेमिया वी कैन ट्रीट, surely we can treat if the patient cooperates and if the relatives are cooperative, you can surely treat septicemia. If the platelets going down, then the, if the patient is if creatinine is increased, okay, sabse pehli sign, easy sign of septicemia is increase in the creatinine, less decrease in the flow discharges, they say urine output kam hona shuru ho jata hai. Ye do cheeze main dekha hu, आप घर पे भी आप ऑब्जर्व कर सकते हैं और पेशेंट को चिल्लाना शुरू हो जाता है। ये दो तीन साइंस बहुत कॉमनली हमने देखे, पल्स लो रहती है, फीवर हाई रहता है,
या 3D पल्स लगती है, ये भी हमने सेप्टिसिया में बहुत ज्यादा देखा हुआ है। पल्स कम लगने लग जाती है, भले टैकी हो या ब्रैडी हो, बट पल्स का वॉल्यूम कम हो जाता है। दिस इज व्हाट आई हैव ऑब्जर्व्ड इन सेप्टिसिमिया, दैट दीज आर द साइंस, अर्ली साइंस दैट वी कैन डिटेक्ट एट होम। आपको अगर सेप्टिसिमिया का थोड़ा भी सस्पिशन है और पेशेंट में थोड़ा चिल्स अगर है कहीं भी, उसको थोड़ा भी उसने चिल्स का कंप्लेन किया है या फिर उसको एलोपैथी चल रहा है, तो उसको शायद कभी चिल्स नहीं आएंगे। तो इररिस्पेक्टिव ऑफ वेदर द पेशेंट हैज फीवर और नो, बिकॉज इफ इट्स अंडर एलोपैथी देन फीवर मास्क हो जाता है, हाई फीवर नहीं मिलता है कभी कभी, क्योंकि आजकल वो क्रोसिन 650 चलती है बहुत ज्यादा, है ना, पैरासिटामोल, तो फीवर सप्रेस हो जाता है। ये 4 आवरली देते हैं तो फीवर का आना जाना अपने पता नहीं चलता। तो आई वुड एडवाइस यू टू गिव 1 डोज ऑफ सेप्टिसिमिया 1 ml। ओके, सेप्टिसिमिया हर एक होम्योपैथ के पास में होना चाहिए। Every homeopath should carry septicemia with him. He should carry arsenic with him. He should carry aconite with him. He should carry stramonium with him. These are the 4 drugs he should carry all the time. Whether you use bike, car, this should be there with you always. The life-saving drugs. Okay. So in such condition, septicemia. अगर आपका आधा काम कर देता है pyrogeno. अगर पैराजिनम 1 ml दे दिया, 200 1 ml जो भी आपके पास अवेलेबल है, प्रेफरेबली 1 ml वर्क्स बेटर। तो 1 ml आपने दे दिया तो आपका जरूरत भी नहीं पड़ता है, आपको जो रेमेडी आपको इंडिकेटेड शायद लगे कि शायद ये पेशेंट को आर्सेनिक लग सकता है या जो भी लग सकता है कार्सिन, शायद ही जरूरत पड़ता है, पायरोजन से ही पेशेंट आउट आ जाता है। यू कैन रिपीट पायरोजन एवरी 4 आवरली ऑल्सो इफ रिक्वायर्ड। SOS देने का 1 ml का पहला एक डोज तो आप दे दो, आप रोज भले 3 दिन दो। इट इज द बेस्ट एंटीबायोटिक आई हैव सीन इन माय लाइफ, सेप्टिस पायरोजिनम 1 ml इज द बेस्ट एंटीबायोटिक। अगर एलोपैथ हायर एंटीबायोटिक यूज कर रहे हैं और पेशेंट का फीवर डाउन नहीं हो रहा है, तो आप ब्लाइंडली आप पायरोजिनम 1 ml दे दो। ओके, नहीं तो बेसिक एंटीबायोटिक से भी, जैसे सादा क्लैवम भी दे दिया तो भी फीवर रिस्पॉन्ड करता है। ओके, नहीं कर रहा है तो इसका मतलब पेशेंट इज गोइंग टू सेप्टिसिमिया। ओके, भले इनको हायर एंटीबायोटिक देने दो, कुछ नहीं होता है, योर एंटीबायोटिक इज पायरोजिनम 1 ml। यू कैन सेव लॉट्स ऑफ मनी ऑफ द पुअर पीपल बाय यू नो गिविंग देम पायरोजिनम। इवन माय जनरल प्रैक्टिशनर ब्रदर सिस्टर्स, इट्स अ रिक्वेस्ट, जहां पर भी आपको हायर एंटीबायोटिक देने का मन कर रहा है, आप सेकेंडरी इन्फेक्शन भी अगर आपको लग रहा है, जैसे स्टूल ग्रीन आना चालू हो गया है ना, सेकेंडरी इन्फेक्शन इफ यू गेट देन यू इन किड्स पायरोजिनम 200। ओके, इन किड्स यू पायरोजिनम 200 एंड इन एल्डरली लाइक लिटिल से अराउंड आफ्टर 10 और 12 इयर्स ऑफ एज यू कैन सेफली यूज पायरोजिनम 1 ml। इवन इन किड्स लाइक अगर 3-4 साल के ऊपर है बच्चा और बहुत रिगर अगर अच्छा है, बिल्ट अच्छा है, तो किड्स पायरोजिनम 1 ml। ओके, दिस इज पॉलीक्रस्ट, आई टेल यू, just like pulsatilla and the other drug that we use, sulfur and all, we give even in allopathic hospitals. Yes, even in the allopathic hospitals. Ab mere paas mein mere kitne students hai jo mujhe phone karte hai jinke hospitals hai, they call me and they we prescribe doth me team kitne log hai aap dekh lo, Dr. Sheikh hai, Dr. bahut hai kare, there are so many of my students, of my colleagues are there, they call me and nowadays they give themselves, I am very happy, wo khud dete apne haath se abhi pyrogenic. Okay, all right. So these are simple things. Chills अगर है ना तो okay. और आप सादा keynote की तरफ भी ध्यान दो कि patient क्या मांग रहा है बीमारी के अंदर, है ना, उस पर भी थोड़ा सा ध्यान दो। keynotes को भी आप ignore मत करो please. About injuries, as we all know, अगर blunt injury है तो आर्निका में ब्लंट इंजरी तो आप सीधा सीधा आर्निका मत दे दो। आर्निका में हम लोग माइंड पे कैसा देते हैं, अगर आप पेशेंट को इंजरी की अगर आप हाथ लगाने की कोशिश करें तो आपको हाथ नहीं लगाने देता है, आप लगा रहे तो ऐसा पीछे जाता है। ओके, दैट इज देयर वी गिव आर्निका, इट्स वेरी सिंपल। दे डोंट वांट पीपल अप्रोच, दे डोंट नो पैसा सिकुड़ कैसा बैठेगा, अगर काम कर रहे तो हाथ ले, पैसा पीछे कर ले, सिंपल है। ओके, दैट इज वे वी गिव आर्निका। ओके, अगर पिनहोल इंजरी है तो अपन लिनम पाल देते हैं, अगर कट्स है तो स्टेफिसाग्रिया देते हैं।
ओके कट्स में क्यों स्टेपी सेक्रिया यूज होता है, कोई पता है क्या? कट्स कट्स मतलब शार्प है ना, शार्प क्या होती है, जबान भी शार्प होती है। स्टेपी सेक्रिया को कैसी बात अच्छी लगती है, सॉफ्ट बातें अच्छी लगती, पोलाइट बातें करो, धीरे बातें करो, रूडली बातें मत करो, इसलिए उसको शार्प टंग नहीं लगती, इसलिए उसको शार्प शार्प जो होती है शार्प ब्लेड्स वगैरह, इसीलिए स्टेपी सेक्रिया को शार्प चीजों से, शार्प इंजुरी से स्टेपी सेक्रिया ठीक होता है। जहां पर भी शार्प इंजुरी है यूज स्टेपी सेक्रिया इज बिकॉज ऑफ दिस। ओके बहुत सिंपल है, हर तरफ आपको माइंड मिल सकता है। ऑलराइट नाउ द नेक्स्ट थिंग इज माय फेवरेट टॉपिक इज टूथ एक। ओके नाउ टूथ एक एज आई हैड टोल्ड इन सम अदर सेशन आल्सो आई हैड एक्सप्लेन्ड, टूथ एक मतलब यू कैन नॉट बाइट बैक, चुइंग कॉन्फ्लिक्ट ना, आप चबा नहीं पाते, आप किसी को चबा नहीं पा रहे हो, बोलते हैं ना जिंदगी लोहे के चने चबा रही है उसको, ऐसा बोलते हैं ना। आप अगर देखोगे छोटे बच्चों में भी अगर आप केरी टीथ अगर आप लोगे तो केरीज में सबसे ज्यादा रेमेडी कौन सी है, केरी टीथ में अगर आप देखोगे सादा सा इन चिल्ड्रन प्रीमेच्योर इन चिल्ड्रन तो उसमें भी स्टेपी सेक्रिया है, कैल्केरिया है, कैल्केरिया फ्लोर, कैल्केरिया फॉस आपको उसके अंदर मिलेगा, सिलीशिया मिलेगा, कार्सिनोसिन मिलेगा इन चिल्ड्रन, बैसिलानम मिलेगा। बैसिलानम का मेन आपको मैं बताता हूं, अगर एक्सेस टीथ है, अगेन मैं देखो मैं काफी डेंटिस्ट लोगों का बिजनेस कम करने वाला हूँ, आई हैव सीन इट डजंट फेल, आई टेल यू, अगर दांत एक्स्ट्रा दांत है किसी को, छोटे बच्चों में दो लाइन है तीन लाइन है दांत के आगे दांत आ रहा है, बैसिलानम 6C टीडीएस फॉर 3 days और 1 week, बैसिलानम BACILLINUM बैसिलानम 6C पोटेंसी नॉट एक्स पोटेंसी, अच्छी फार्मेसी से अच्छी कंपनी की लाओ जो भी आपको अच्छी लगती हो। ओके तो बैसिलानम 6C बीडी दो, 3 दिन के लिए दो या 1 week के लिए। ओके दूसरा द सेकेंड रेमेडीज फॉर एक्स्ट्रा टीथ इज फॉस्फोरस, फॉस्फोरस ऑल्सो आई हैव सीन वर्किंग वंडर्स, दीज आर द टू रेमेडीज आई हैव सीन वर्किंग लाइक एनीथिंग। ओके अगर एक्स्ट्रा टीथ आ रहा है किसी को दांत के आगे दांत आ रहा है 100% में हमारे पास में, मैं देखा मैं बताता हूँ पेशेंट को कि आपका वो दांत एक्स्ट्रा वाला दांत गिर जाएगा, बिल्कुल मत घबराओ। ओके अगर केरीड है तो ज्यादातर मैंने देखा हूँ द रेमेडी दैट कम्स फॉस्फोरस 6 अगेन लिख रहा है 6 PD यू कैन गिव फॉर 3 days। ओके 6C BD फॉर 3 days और 1 week और इवन 30 बट बेस्ट इज 6C। जब भी आपको कोई चीज निकालनी हो बॉडी से है ना, एलिमिनेशन अगर करना है तो हम लोग 6 potency देना ज्यादा प्रेफर करते हैं, है ना ठीक है। तो वो ये है और कैल्केरा फॉस ऑल्सो इफ द चाइल्ड इज डिपेंडेंट, अगर बच्चे को दूध चाहिए कंटिन्यूसली, बच्चे ने दूध ले छोड़ा है, आप पूछ लो पेरेंट्स को, अगर 4 साल 5 साल 6 साल का बच्चा है 10 साल का, इसका दूध कब छूटा, तो माँ बोलती बहुत तकलीफ दिया दूध छोड़ने के लिए, बहुत तकलीफ दिया दूध छोड़ने के लिए, सिंपल हमने क्या क्या नहीं किया सर इसका दूध छोड़ने के लिए, हमने निपल को हमने मिर्ची लगाई, ये किया वो किया, ऐसे कुछ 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 यूजेस करते हैं। तो देन वी गिव कैल्केरिया फॉस इन सच केसेस, दैट ऑल्सो वर्क्स वंडर। ज्यादा अगर एज है तो आप 30 दो, उसके बाद में आप सीधा 1 mL दे दो पेशेंट को, 30 से देखो कि थोड़ा बहुत हिल गया अच्छी बात है, अगर नहीं हिल रहा है 1 महीने में तो सीधा 1 mL दे दो कैल्केरिया फॉस, 1 mL वीकली दे दो फॉर 1 month और 2 months जैसे जरूरत पड़े, पर वीकली 1 mL का 1 dose works wonders। अगेन क्यों ये रेमेडीज काम कर रही है, क्योंकि ये लोग बाइट बैक नहीं करते, दिस आर वीक पीपल, कैल्केरिया फॉस, कैल्केरिया, स्टेफी सेग्रिया, फॉस्फोरस, ये सारे नाजुक रहते, सिलीशिया, ये सारे नाजुक बच्चे होते। ओके ये या इवन इन एल्डरली एक्सेस टू, यस यू कैन थिंक अबाउट कैल्केरिया फॉस एंड फॉस्फोरस वेरी मेनी टाइम्स। बैसिलानम ऑल्सो यू कैन यूज, अगर आपको क्या फॉस्फोरस से नहीं ठीक लगा तो आप बैसिलानम 6 BD 3 दिन देकर देखो एल्डरली में, और मैंने यूज किया हूँ 2 patient में अभी तक, तो उसमें भी लगा है। दूसरा स्लीप पोजिशन देख लो, अगर स्लीप पोजिशन एबडोमन है पेशेंट में एल्डरली में तो यू कैन थिंक अबाउट ट्यूबरक्युलिनम। ओके मर्क्स ऑल एवरीबडी नोज द बैड माउथ हाइजीन एंड द सलाइवेशन
सलाइवेशन का मतलब क्या होता है ना, आपको पता है ना, ग्रीड होता है, राल टपकती बोलते ना, देखो ना कुत्ते की राल टपकने लगी, मतलब क्या है, होता है ना किसी, आप बोलते ना पैसा देख के इसकी राल टपकेगी, लड़की देख के इसकी राल टपकेगी, ऐसी मुहावरे है ना। तो राल टपकना इज अगेन ग्रीड एंड डर्ट टूगेदर, तो गंदी, तो देन यू कैन थिंक ऑफ मर्क्सॉल इन सच केसेस। अगेन मर्क्सॉल व्हेन इट बिकम्स वीक कैन नॉट बाइट बैक, दैट इज व्हाई दे सफर फ्रॉम दिस थिंग कैरीड। वन मोर रेमेडी दैट आई यूज वेरी मेनी टाइम्स इन टूथेक, माय फेवरेट रेमेडी इन टूथेक इफ यू आस्क मी, इट इज सेपिया। माय फेवरेट रेमेडी इन टूथेक इज सेपिया। व्हाई? देयर इज अ ब्यूटीफुल रूब्रिक, प्रेइंग फर्वेंट, एक रेमेडी, एक रूब्रिक है प्रेइंग फर्वेंट, मतलब एकदम दिल से, सर देखो ना ठीक नहीं हो रहा है सर, डॉक्टर साहब देखो बहुत कुछ दो सर, ठीक नहीं हो रहा है, डैडी कुछ दो। अभी हमारे एक दोस्त है डॉक्टर साहब, उनकी बेटी की तकलीफ हो रही थी, उनकी बेटी शायद कुछ 10-12 साल की है और उसको टूथेक हो रहा था, वो तो बच्ची को हमने कुछ और रेमेडी पहले दी थी, टूथेक होने लगा। बड़ा बेटा थोड़ा सा कामें देगी, डॉक्टर साहब का बड़ा बेटा कैल्केरिया है ओके तो कैल्केरिया आपको पता है ग्रीडी सब अटेंशन खुद की तरफ लेता है तो बेटी ऑफकोर्स, हाँ बेटी को हम लोग पहले इग्निशिया दिया करते थे थिंकिंग अबाउट द जेलेसी बिटवीन चिल्ड्रन, लेकिन बाद में जब उसका दांत दर्द होने लगा तो वही शी कैन नॉट बाइट बैक एंड शी वॉज लाइक बहुत, उसके डैडी का मुझे फोन आया डॉक्टर साहब का, मुझे बोला कि सर बहुत रो रही है सर, बहुत ऐसा वो ऐसा उसका देखा नहीं जा रहा है, तो शी रिस्पॉन्डेड सो वेल टू सेपिया, वी गेव हर 30, मैं उनको बोला 30 देकर देखो थोड़ा अगर फर्क पड़ता है तो 200 दे, एंड आफ्टर 2 दे, आफ्टर 200 उसको अभी तक नहीं हो रहा है, शी इज टोटली आउट ऑफ द पेन, उसका उसको तो रूट कैनल बोला हुआ था, so we could prevent his root. I tell you, 50-60% of the root canals you can prevent. 50-60% root canals. Okay. कुछ कुछ लोगों का pain sensitivity बहुत ज़्यादा होता है, उनके cleaning habits वगैरह पता नहीं ठीक है नहीं है. But 50-60, more than in my life, I have seen 80% patients who were asked to do root canal. I could say out of my cases, 80% I could say, but even at general practice level, आप 60% cases का आप root canal आप बचा सकते हो with these many remedies that I spoke. Okay, calcarea, calcarea fluor, calcarea phos, creosote, merxol, phosphorus. Okay, stephysagria. These are the remedies that I've seen working wonders. About wisdom tooth, somebody was telling. In wisdom tooth, I have seen the remedy that comes about in about wisdom tooth, there are 2-3 remedies that I have seen working very well. One is Kali Broom. Okay, one is Kali Broom that I have seen. Another is MAG. Okay, ये एक रेमेडी में बहुत ज्यादा ये किया है, बहुत ज्यादा मुझे लगी है, एक इग्निशिया भी मुझे बहुत ज्यादा विजडम टूथ के बाद में लगी हुई है, क्योंकि इन लोगों के सामने विजडम टूथ मतलब क्या, अक्लदार ना, मतलब एक तो ऐसा होता है कि अभी आपको मेच्योर बिहेव करना है, विजडम टूथ मतलब यू आर सपोज टू बी नाउ इट्स हाई टाइम देयर यू गेट वाइज, इट्स हाई टाइम दैट यू बिकम यू नो wise and you start taking decisions and take proper decisions is what is expected when you become wise like my age. Okay, मुझे तो अब तक भी शायद था आया है अभी, very late I got, अकल बहुत late है. Anyways, तो कालीब्रोम में इसलिए क्योंकि कालीब्रोम को फिर जब खुद परफॉर्म करने का प्रॉब्लम टाइम आता है ना तो फिर उसको बहुत ज्यादा तकलीफ होती है कालीब्रोम का, मैं देखा हूँ. क्या वो रूब्रिक था, एक मुझे बहुत अच्छा लगा था काली ब्रोम का, डिल्यूजन वॉकिंग साइड वॉक्स का कुछ भी एक रूब्रिक था, वॉकिंग ऑन द साइड वॉक्स ऐसा कुछ एक रूब्रिक है इसमें काली ब्रोम में, साइड वॉक कुछ तो है एक ऐसा. एनीवेज, तो काली ब्रोम को भी बहुत पंगा होता है, जब कालीब्रोम को जो खुद परफॉर्म करना पड़ता है ना तब कालीब्रोम को प्रॉब्लम आता है, इज व्हाट आई हैव सीन. ओके, ये साइड वॉक है ना, हाँ ऐसा कुछ तो है कालीब्रोम में, एक रूब्रिक है वो. ओके,
और मैक का अगेन जब उनको पता चलता है कि असली माँ कैसी है ना, उसको जब लगता है कि मेरी माँ है, माँ मतलब एनीबडी जो भी जिसको वो माँ की फिगर समझे या पिताजी की फिगर समझे, जो भी मतलब प्यार करने वाली जो भी उसके लाइफ की फिगर होती है, माँ का मतलब जरूरी नहीं कि आपकी माँ हो, माँ का मतलब आपकी वाइफ भी हो सकती है, आपकी गर्लफ्रेंड भी हो सकती है, जो आप एक्सपेक्ट करते हो कि आपको ये प्यार दे, दुलार दे, आपको संभाल ले, है ना। प्यार मतलब वहां पर यही होता है ना कि आपका एक्सपेक्टेशन ये होता है कि आपको सामने वाला समझ ले और संभाल ले। प्यार में आपने को दो चीजें चाहिए, वी वांट टू बी अंडरस्टूड एंड वी वांट द पर्सन टू स्टैंड बाय अस व्हाटएवर वी डू, इन व्हाटएवर वी डू, दिस व्हाट इज एक्सपेक्टेड, दैट इज व्हाट द मदर डज। अगर बच्चा उसका खराब भी हो गया है तो भी माँ तो माँ ही रहती, माँ तो प्रेम करेगी ही करेगी, है ना। ये तो जब उसको असलियत पता चलती है कि नहीं यार ये मेरी माँ नहीं है, ओके, तब वो जो एक ऑर्फन वाला फीलिंग आता है ना वो मैग में होता है, उसकी जब आंखें खुलती, मतलब जब उसको खुद की अक्ल आती, जब वो खुद सोचने लग जाती, देन दैट ऑर्फन फीलिंग कम्स, दैट इज व्हाई मैग का आई हैव सीन वर्किंग वेरी मच। मैग का अगर लग रहा है आपको और पेशेंट ठीक नहीं हो रहा है तो थिंक अबाउट मैकफॉस। मैकफॉस का मेन फीलिंग इज डिलीजन डाई शी मस्ट, मतलब कुछ भी हो सर झक मार के मेरे को ही करना है ना, क्या रूबरी है वो, झक मार के मेरे को ही करना है, वो है डिलीजन डाई शी मस्ट। उसमें मैक साथी को डिलीजन लेग्स वर ऑल ओवर द साइड वॉक, उसमें काली ग्रोम, मतलब काली ग्रोम ऐसा चलता है साइड वॉक, साइड वॉक मतलब जो फुटपाथ है, मतलब मेन रास्ते पर नहीं चलता है खाली ग्रोम, साइड साइड से चल रहा है। अब मेन रास्ते पर चलने का जब टाइम आया ना तब उसको प्रॉब्लम आता है, इसीलिए फिर जब विजडम टू इरप्शन के टाइम को काली ग्रोम मैं हैव सीन, जब खुद को चने खुद को जब उसको काम करना है ना काली ग्रोम को, जब काली ग्रोम को प्रॉब्लम आने लगते तो आई वॉज विथ मैग, आई वॉज टॉक अबाउट मदर फीलिंग, राइट। तो ये जो उसको मतलब आंखें खुलना कि यार जिसको मैं माँ समझता था, जिसको मैं बड़ा भाई समझकर, बड़े भाई के भरोसे पे काफी लोग नहीं सब कुछ करते हैं कि हाँ भाई देख लेगा, भाई देख लेगा, और फिर भाई का असली चेहरा जब सामने आता है तब फिर उसको लगता है अरे यार ये तो भाई नहीं, ये तो कसाई निकला, तब वो अकल आती है ना अपने, तब वो विजडम टू आता है, जब वो खुद कैलकुलेशन करेगा, जब वो खुद देखेगा, जब उसकी खुद की शादी होगी या उसके बच्चों को जब मेडिकल में फीस देने का टाइम आएगा या उसके बच्चों को जब एडमिशन लेना है वगैरह, उसके बेटी को जब रिश्ते ढूंढने का जब वक्त आएगा, तब उसका भाई या उसकी भाभी जिसको वो माँ समझता था वो जब असली बताएंगे नहीं अभी आप तुम्हारा तुम देख लो, देन दैट फीलिंग इज लाइक अ फीलिंग ऑफ वेकिंग एंड देन यू रियलाइज कि अरे यार ये तो माँ नहीं है या तो भाई नहीं है। फिर वो जो उसको लगता है ना कि बहुत दिल टूट गया सर, अब मैं अनाथ हो गया, वो बोल नहीं पाते, कई लोग नहीं बोल पाते, इंटेलेक्चुअली इतने साउंड नहीं होते सब लोग, अपने जैसी सबके पास में शब्द इतने नहीं होते फीलिंग्स एक्सप्रेस करने के लिए, इतनी क्लैरिटी ऑफ वर्ड्स नहीं होता है जितना, क्योंकि हम लोग आई एम इनटू दिस प्रोफेशन सो आई हैव सो पीपल लाइक मी कैन एक्सप्रेस, बट देयर आर वेरी फ्यू पीपल हु कैन एक्सप्रेस, ओके, वन आउट ऑफ मे बी 1000 और मे बी 10,000 कैन एक्सप्रेस, ओके। तो दैट इज द थिंग, जैसे मैं बताया था ना कि एक मेरे पास में किडनी स्टोन का एक पेशेंट आया था, सर ऐसे लग रहा है जैसे जलबिन मछली, तो मैं उसको बोला ठीक है भाई थैंक यू वेरी मच, तो आई गिव हिम सेपिया, है ना, ऐसे लग रहा है सर जैसे जलबिन मछली, माशा सारखी तड़पते सर, ऐसा मेरे को एक पेशेंट ने बताया था, माशा सारखी तड़पते सर, मासा काढून फेकतात ना सर तस तड़प तस्सी मी अशी बेचैन होते, तो फॉर मी इट वॉज वेरी इजी, मतलब यार ये सेपिया सिंपल सी चीज थी, है ना। एनीवेज तो मैग, आई वॉज टेलिंग अबाउट मैग, आई वॉज टेलिंग अबाउट काली ब्रोम, आई वॉज टेलिंग अबाउट मैग फॉर्स अगेन, इफ दिस फीलिंग इज देयर इन एनी कंडीशन कि क्या है सर झक मार के अपने को ही काम करना है ना, काम तो अपने को ही करना है ना, ये काम तो अपने को ही करना है ना सर, ये अगर कोई वर्ड यूज कर रहा है उसके अंदर तीन रेमेडीज आती है डिल्यूजन डाय शिवस में, नक्स स्वामिका रूटा एंड मैकफॉस, लेकिन मैकफॉस एज वी ऑल नो इज अ रेमेडी फॉर साइटिका, इज अ रेमेडी फॉर पेन्स, दैट इज व्हाट वी हैव लर्नड, राइट। तो डिल्यूजन डाय शिवस की अगर आ रहा है उसके अंदर अगर इरिटेबिलिटी है और फिर शांति चाहिए सर, बस शांति चाहता हूँ मैं, तो फिर नक्समिका आ जाता है ना, डिलीजन डाई शी मस्ट। उसके अंदर रूटा तुम लोगों को पता है, उस रूटा के अंदर हस्बैंड के साथ पंगा होता है, एक उसको हिंडर्ड फीलिंग आता है, इसके वजह से मेरा काम रुक गया, इसके वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, ये लोगों के कारण में, लोग बोलते ना सर ये घर में अटक गया मैं,
इनके वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, तो वो हिंदर वाला फीलिंग अगर आ रहा है और उसके अंदर क्या है सर अपन ही मर मर के छक मार के काम करो, इनमें अटक गया सर इनके वजह से मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूँ, तो मैं कहाँ से कह रहा होता। ये शब्द होते हैं लोगों के हिंडर्ड वालों, इनके वजह से अटक गया, इनके वजह से आगे नहीं बढ़ पा रहा, इनके कारण मेरी प्रोग्रेस रुक गई, जो भी वेदर दे आर ब्लेमिंग पीपल और वेदर दे आर ब्लेमिंग देयर ओन डिसीज। ओके द हिंडर्ड फीलिंग एंड द आईसीमस रूटा हिंडर्ड एंड परफॉर्मेंस एंड डाइशिमस फीलिंग नक्सोमी का परफेक्शन चाहिए वगैरह काफी चीजें हैं, जैसे इसकी एम्बिशन नहीं रुक, वो लड़ी को काम करना था काम नहीं करने दिया गया, तो अगेन एम्बिशन रिसीव्ड एंड डाइशिमस नक्सोमी का एंड दैट सॉर्ट ऑफ ऑर्फन सॉर्ट ऑफ फीलिंग दैट आंखें खुलने वाला फीलिंग एंड डाइशिमस मैकफॉस। सिंपल ओके वेदर द कंडीशन इज एनी वेदर whether it is rheumatic arthritis, whether it is toothache, whether it is sciatica, whether it is gallstone colic, these are the three remedies I have seen working wonders. Naksomika ke one more thing, intolerance of his complaints. Ek rubric hai, intolerance complaints of his. Matlab, they cannot tolerate, sir, isko theek karo. Nahi to injection do, sir. Hai na, wahi tak de denga aapko, sir, theek nahi ho raha hai, theek nahi ho raha hai, theek nahi ho raha hai, theek nahi ho raha hai. Naksomika, intolerance of his complaints. There are only two remedies, chamomile and naksomika. In children, chamomile. In intolerance of his complaints, in children, chamomile. मतलब तमाशा करता है। बच्चे क्या बोलते हैं? मैं ये तमाशा करते हैं। लोग क्या बोलते हैं? ये बच्चा सर पूरा सर घर पे उठा लेता है। तकलीफ में पूरा सर घर पे उठा लेता है। वाइफ सर पूरा घर सर पे उठा लेती है। चिल्लम चिल्ली करती है। बेडरूम की आवाज हॉल तक आती है सर। बंगले की आवाज ऊपर से नीचे तक आती है सर। That is chamomile. Simple. और उसके अंदर नॉइज नहीं चाहिए, शांति चाहिए, तो नक्सोमिका. Simple. Okay. So in any condition, these are the two things, two remedies that we can use. Another thing, in fever, that I have seen, again, fever का मेरा एक चीज रह गया. Fever में one more common thing that we come across. Can anybody tell? Patient पड़ा हुआ है, सुम पड़ा हुआ है, कुछ करने के काम नहीं रहा, कुछ कर नहीं पा रहा है. एकदम ऐसा डल पड़ा, खाना खाएगा नहीं, करेगा कुछ नहीं, कर काम पे जाएगा, बस आंखें खोल नहीं पा रहा है, बंद हो जा रही आईज ओपन, जेल से मैम, टॉर्पर, वेरी गुड। टॉर्पर में देर आर टू रेमेडीज आई यूज वेरी ऑफन, वन इज जेल से मैम, अनदर इज इग्नेशिया। इग्नेशिया में छोटा मोटा इंग्लू कुछ भी इमोशनल पंगा हुआ हो, कुछ भी छोटा मोटा इमोशनल पंगा हुआ, छोटा मोटा इमोशनल पंगा अगर हुआ कुछ भी, या कुछ भी बता पाया तो अच्छी बात है। दूसरी चीज, अगर इमोशनल पंगा बता नहीं पा रहा है, तो एक चीज इग्नेशिया को आपको इग्नेशिया की तरफ ले जाएंगे, वो है पेशेंट जो रूटीनली जो चीजें करता है, हंसता खेलता मजा करता, सर इतना हमारे घर की जान है ये बच्चा, तो क्या हो गया इसको, देखो ना पड़ा हुआ है, बस दिस इज डिसकंसर्टेड इग्नेशिया, सर पता नहीं क्या हो गया है इसको, जब से ये काम पे जाने लगी है इसे गुमसुम होने लगी, डिसकंसर्टेड, कुछ ना कुछ पंगा काम की जगह पे हुआ है, कोई जरूरत नहीं, कोई नहीं बता रहा है, जिसके उसके राज उसके पास रहने दो, अपने हर किसी को अपने अपने फीलिंग्स अपने पास रखने का अधिकार है, रहने दो उसके राज उसके पास, कोई जरूरत नहीं है कपड़े उतारने की अपने को, इग्निशिया देख रहे हो आप। टॉर्पर में टू रेमेडीज, अनदर रेमेडी इफ टॉर्पर अलॉन्ग विद डायबिटीज मेलिटस, टॉर्पर अलॉन्ग विद loss of fluids, okay, torpor with loose motions, torpor with diabetes, torpor with the jaundice, okay, torpor with क्या बोलते हैं उसको, पेट में पानी हो जाता है उसको, जो भी आप बोलते हैं वो, if such conditions are there, my experience is acid wash 30 one dose, if the patient is phosphorus, if the patient seems like phosphorus, आपका पुराना patient है जो phosphorus है और weakness में जा रहा है, give acid wash. ओके एसिड फॉर 30, डायबिटीज है एसिड फॉर 6, तीन डोज दो आधे आधे घंटे से, जरूरत पड़ने पर रिपीट करो एवरी 4 आवर, यू विल सी दैट आपका पेशेंट 4 घंटे में 5 घंटे में आउट आ रहा है। अगर आपको फास्फोरस जैसा बिल्ट भी लग रहा है, चलो मान लो कि अभी इतना आपके पास में समय नहीं है, ओके लोग बोलते ना कि फिर सप्रेशन होगा, कुछ नहीं होता है, ये सब झूठ बात है, आप ओवर द पीरियड ऑफ टाइम थोड़ी लंबा चला रहे हैं, अक्यूट में आप देखिए पेशेंट को उस स्टेट से आपको बाहर निकालना है, उसकी वाइटलिटी को आपको रेज करना है,
एकदम एडवांस लेवल का अलग चीज है. वी आर टॉकिंग अबाउट जनरल प्रैक्टिस लेवल नाउ. ओके, वेयर यू योर ओन कॉन्फिडेंस ऑल्सो गोज डाउन. यार पेशेंट लू के नहीं लू, ऐसा जब लगता है अपने को, ऐसे टाइम के केसेस में आपको बता रहा हूँ. ओके, या डे इन डे आउट आपकी फैमिली का कोई है, आसपास का कोई है, दोस्त है, जो भी है, आपका रेगुलर पेशेंट है, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है, फैंटास्टिक. बिल एसिड फॉर 30, एसिड फॉर 6, 3 डोसेस डन. ओके, सनस्ट्रोक है और टॉर्पर में जा रहा है, 2 रेमेडीज, 1 इज जेलसीमियम, अनदर इज मैटरम कार्ब. ओके, देयर आर 2 रेमेडीज आई हैव सीन इन सनस्ट्रोक वर्किंग एंड अदरवाइज टॉर्पर में जेलसीमियम रेयरली विल डिसअपॉइंट यू. वेदर द पेशेंट इज एनीथिंग, पेशेंट डिजिटलिस है, जो भी है, सेपिया है, जो भी है, आप जेलसीमियम से स्टार्ट करो. यू स्टार्ट विद जेलसीमियम. द पेशेंट इज डल एंड डल डिज डाउजीज ऑफ मी सुना हुआ है, आप यू स्टार्ट विद जेलसीमियम. वन पेशेंट आई हैड सीन, एक बार हॉस्पिटल में मैं ऐसे घूमने जा रहा था तो दोस्त का फोन आया, यार जरा देख ले मासी ना बहुत ज्यादा कमजोर हो गई है, 4 बोतल खून की दिए और फिर भी वो आउट नहीं आ रही है. तो आई वाज ऑन द वे, मैं ऐसे राउंड मारने के लिए, रात का टाइम था, गए थे ड्राइव पे, तो आई वेंट एंड आई सॉ द पेशेंट के आंखें खुल रहा है, ऐसे खुल रहा हूँ मैं, तो ही कुड नॉट ओपन द आई. बोल रहा हूँ मौसी मेरा दिखाओ कुछ. बोल रहा हूँ मैंने खुद ने ऐसा खोला के बंद हो जाए कुछ नहीं. मैं आई केम टू द कार, आई टोल्ड यू आई कैरी जेलसीमियम विद मी, आई हैड जेलसीमियम 1 mg दैट टाइम, 1 डोज ऑफ जेलसीमियम 1 mg आई गेव एंड यू विल नॉट बिलीव. मैं गया उसके बाद में, हम लोग 2-3 घंटे के बाद में कमिंग बैक, आई कॉल्ड हिम, सुदेश क्या हो गया, अरे मौसी उठन बस ली जीवन करते आए, 1 डोज ऑफ जेलसीमियम 1 mg. अब इतना लो वाइटलिटी फट जाएंगी, 6 देना चाहिए, 230 देना चाहिए, कुछ नहीं. आई हैड 1 mg, गेव 1, 4 ब्लड ट्रांसफ्यूजन देने के बावजूद भी पेशेंट का डलनेस नहीं आ रहा था, पेशेंट का वीकनेस कम नहीं हो रहा था. शी हैड डिलीवर्ड एंड वो पोस्टपार्टल हिमोरेज हुआ था और 4 दिया था, समझ रहे हो. तो दैट स्टेट विच इज वेरी मार्क, विच इज वेरी प्रीडोमिनेंट, जो हैनिमल साहब ने बोला है SSUP, स्ट्रेंज, स्ट्राइकिंग, स्ट्रेंज, यूनिक एंड पिक्यूलियर. स्ट्राइकिंग वॉज फॉर मी वॉज इतना ट्रांसफ्यूजन देने के बाद भी पेशेंट टॉर्पर से आउट नहीं आ रहा है, इतना उसको हिमैक्सिल चल रहा है और वाटर चल रहा है, फ्लूइड चल रहा है, फिर भी आउट नहीं आ रहा है. सेकेंड रेमेडी आफ्टर लॉस ऑफ फ्लूइड, प्रोस्ट्रेशन आफ्टर लॉस ऑफ फ्लूइड, सेकेंड रेमेडी दैट आई हैव सीन वर्किंग वंडर्स इज फॉस्फरस. जुलाब रहे, अभी मेरा कल एक पेशेंट हुआ, ओके, 2 घंटे के बाद में मेरे को पेशेंट का फोन आया था, 1 महीने से पेशेंट कंटिन्यूस सलाइन पे है सर. कल मेरे को पेशेंट ने, मैं वीडियो कॉल पे देखा, पेशेंट को पूछा क्या हो रहा, सर मेरा वीकनेस कुछ बोले कुछ जा नहीं रहा, मलमल कम हो गई, जुलाब बंद हो गए, कंटिन्यूस सलाइन चल रहा है, व्हाई गेव हर अ डोज ऑफ फास्फोरस इन स्पाइट ऑफ सो मेनी दिस, नो नॉट चाइना, फास्फोरस. लेखराज बार बार क्वेश्चन मार्क मत कर बेटा, इरिटेट होता है बीच बीच में, बात करनी है तो जब मैं बोलूंगा तब सवाल पूछना, मेरा फ्लो टूट जाता है बेटा. ओके, कंटिन्यूअसली इट इज फॉस्फरस. ओके, आफ्टर लॉस ऑफ फ्लूइड, इफ द पेशेंट इज गेटिंग, इफ द पेशेंट इज फीलिंग प्रोस्ट्रेटेड, इफ द पेशेंट्स वीकनेस इज नॉट गेटिंग बेटर, द रेमेडी दैट वर्क्स इज फॉस्फरस. ओके, अगेन लूज मोशंस इन डायबिटिक पेशेंट्स इज अ वेरी कॉमन थिंग, राइट. Why does the diabetics get loose motions? Can anybody tell me? Loose motion in diabetes. किसको होता है? कौन से patients को होता है? What is the reason why the diabetics get loose motions? Can anybody tell me? Diagnosis. What is the commonest thing? Diarrhea in diabetics. Hello. Anti-diabetic. Sorry? Do you know the reason why? इसके लाइफ की मिठास कम हो जाती है. The medications are diabetic medication. Guts कम हो जाते हैं इस वजह से. Loose metabolism. Guts. Gut flora में. अच्छा, okay. और? Loose metabolism. What metabolism बेटा? Metabolism loose हो जाता है sir. Metabolism loose मतलब क्या?
अच्छा वैशाली बोल रही कीटोएसिडोसिस, ओके सिंपल सिंपल सिंपल, न्यूरोपैथी में नहीं बेटा, सिंपल है लूज मोशन इन डायबिटीज उसके लाइफ की। बोल बोल। मिठास कम हो जाती नहीं, लेकिन लूज मोशन क्यों हो रहे बेटा, डायबिटीज वालों में लूज मोशन क्यों होते? आई विल टेल यू द रीजन, द रीजन व्हाई डायबिटिक्स सफर फ्रॉम लूज मोशन इज बिकॉज ऑफ द फंगल। नो बैक्टीरिया कम नहीं होते, इट इज उल्टा यार, शुगर अगर है तो बैक्टीरियाज बढ़ेंगे ना, कम ऑन, अगर बॉडी में शुगर ज्यादा है तो बैक्टीरियाज बढ़ेंगे ना, क्या कर रहे हो तुम, इट इज द फंगस। एलोपैथ्स दे डोंट अंडरस्टैंड, एलोपैथ्स डोंट अंडरस्टैंड, उनको फंगस ग्रो होगा तब पता चलेगा, प्लीज रिमेम्बर इट इज द फंगस, इट इज द फंगस। मैंने कोविड में पहले बोला था, जब आया था ना कोविड, फर्स्ट इन द बिगिनिंग ओनली आई टोल्ड कि कोविड के अंदर सबसे बड़ा कॉम्प्लिकेशन आने वाला है वो है फंगस, और आपने देखा होगा सेकेंड वेव में आया था, दैट वॉज फंगस। इट इज द फंगस दैट इज द मेन रीजन वाई दिस पीपल सफर फ्रॉम लूज मोशन। अगर लूज मोशन किसी के कंट्रोल नहीं हो रहे हैं तो द रीजन कैन बी फंगस। यू प्लीज थिंक अबाउट फंगस, बिकॉज क्यों, क्योंकि हम लोग एलोपैथिक डॉक्टर्स खास करके या कॉमन लोग भी आजकल बहुत ज्यादा एंटी फंगल यूज करते हैं, और शायद ही दुनिया में ऐसा कोई बंदा है जिसको फंगल इन्फेस्टेशन नहीं हुआ है। हमको टीनेज के अंदर इंग्वाइनल रीजन के अंदर फंगस होता है, बॉम्बे में तो स्वेटिंग की वजह से फंगस इज वेरी कॉमन नाउडेज बिकॉज ऑफ द टेरिकॉट क्लोथ एंड द लाइक्रा एंड द जीन्स, फंगस इज वेरी वेरी कॉमन, ओके, बिकॉज ऑफ द जंक फूड स्पेशली फंगस इज वेरी वेरी कॉमन, एंड इवन एलोपैथिक ड्रग्स खाकर के तुम्हारा बैक्टीरियल नेचुरल बैक्टीरियल फ्लोरा खराब हो जाता है, तो उसके वजह से फंगस बहुत कॉमन होता है। तो यू प्लीज थिंक अबाउट फंगस, ओके, इन डायबिटिक्स, ओके, सो द रेमेडी दैट कैन कम इन फंगल, प्लीज थिंक, वी विल टॉक अबाउट दैट इन द नेक्स्ट लेक्चर, ओके, बट कॉमनेस्ट रेमेडी दैट आई हैव सीन दैट वर्क्स वेरी वेरी मच इन फंगस स्पेशली इंटरनल ऑर्गन्स इज थुजा, very common remedy that I have seen working wonders is thuja, okay, so you, if your patient is like pulsatilla, if your patient seems like silesia, if your patient seems like phosphorus, matlab the weaker constitutions hai na, jo weak delicate constitutions agar aapke lag rahe hai, calcarea fossa hai, sepia hai, ye these are the weak constitutions, okay, matlab not that they are weak, but because of the disease these people become weak, okay, fragile, you please think about thuja, you give one dose of thuja or you repeat thuja for 2-3 days, like aap thuja roz ek ek dose teen din dekar ke dekho, and other way around jaise therapeutic diagnosis hum log karte hain, if the diarrhea gets better by thuja, if the leukorrhea gets better by thuja, okay, the reason was fungus. So, काउंसिल पेशेंट को अच्छे से काउंसिलिंग करो कि फंगस अगर स्किन पे कहीं भी आ रहा है तो कृपया उसको सप्रेस ना करें, उसको बिल्कुल एलोपैथिक ड्रग ना दे, उसको बिल्कुल आयुर्वेदिक से सप्रेस मत करें, क्योंकि आयुर्वेद में भी ये लोग गंधक भस्म वगैरह यूज करते हैं है ना सप्रेस मतलब स्किन के लिए, तो वो भी कृपया ना दे, गंधक इज अगेन अगेन सल्फर, सो इट इज अ सप्रेसेंट, सो यू हैव टू टेक केयर ऑफ दिस थिंग्स, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स। One more thing, now that we are talking about the nowadays wala jo chal raha hai, fever ke baad mein cough ja nahi raha hai, is what is the complaint I am seeing, many of my general practitioner friends are telling me. So if your any cough is not helping, if the cough is dry, what is advised is just one dose of Drosera, single dose, do not repeat. Agar aapki remedy hai, maan lo aapki remedy Pulsatilla thi, उससे फीवर चला गया और कफ नहीं जा रहा है, तो आप पल्सेटिला 0/1 दी, आपकी रेमेडी मान लो कि आर्सेनिक की और फीवर चला गया कफ थोड़ा रह गया, तो आप आर्सेनिक 0/1, 0/3 जो भी एलियन पोटेंसी आपके पास अवेलेबल है उसको उसके 2 या 3 डोज दे दे और रोक जा, 4-4 घंटे से 3 डोज दे के रोक दो, 1-2 दिन का गैप दो, कफ अपने आप रिजोल्व हो जाता है, नहीं हो रहा है तो देन यू कैन, इफ द कफ इज ड्राई देन यू कैन थिंक ऑफ Drosera, okay.
one dose, but Drosera should not be repeated is what is given in the books, and that I have seen. Even like if the patient is old, where cure is not possible, then give the Drosera 31 dose after giving your regular medicine, whatever it is. Like if your patient is better with opium, give opium in allopathic. If it doesn't well, it doesn't work, then please give one dose of Drosera 30, not more than that. And one remedy, wet cough, a bit of the same remedy. Yeah, I am coming to that, Anita. One remedy that is not to be forgotten is sulfur. Any complaint which is recurring, okay, if it doesn't get resolved by your regular used medicine in, you know, hypotensy, low potency, LM potency, give one dose of sulfur 200. Okay, one dose of sulfur 200. And if with sulfur 200, if the patient is not getting better, then give Thuja 200. Okay, these are the two remedies which are lifesavers of the doctor. Okay, because aapka patient aapse bounce ho jata hai nahi to, isiliye lifesaver, not that they save life. All right, these are the two remedies I have seen, I use in my practice, where I 90% of the times I am not disappointed by use of these two drugs. Okay, sulfur 200 if the recurring complaint. Okay, agar aapka dimag nahi chal raha hai, aapne 7-8 remedies use kar di, khansi hai, patient ko theek nahi ho rahi, sulfur 200 ka ek dose dekar ke dekh. So, but fir again temptation pe nahi aana hai, 200 diya, fir patient ko theek lag gaya, dusre din fir takleef ho rahi hai, thoda ruk jao, sabar karo, to ek do din ruk jao, wait for 2-3 days, and then you can think about repeating it. But I have seen in 72 hours patient settles. Okay, within 72 hours your patient will settle. Okay, this ye maine ek bird's eye view bataya, not that these are the ultimate things, but this is what I could cover in this lecture. Okay, baki jo apna mind pe hum log use karte hain, proper indicated remedies jo rehti wo use karo. Agar aapke samajh mein nahi aa raha hai to mera lecture dobara dekho, fir ye use karke dekho. Shortcuts mat maro, please remember, no shortcuts. There is no long cut also. There is no long cut, there is no shortcut. Only thing is correct. Hai na? So you have to be correct. You have to be to the point. Make your prescription sharp. Read good books. Tumhare mind ke lectures attend karo. Okay? So, us par aapka kaafi ho jayega. Ek ghanta nikal gaya, samajh mein bhi nahi aati. So, next time, inshallah, hum log rheumatic arthritis, epilepsy, gout, है ना, ये सब चीजों पर भी हम लोग काम करेंगे. हाइपरटेंशन कैसे ट्रीट करना है मैं आपको नेक्स्ट टाइम जरूर बताऊंगा. ओके, हाइपरटेंशन, गाउट, कोरोनरी आर्टरी डिसीजेस का भी मैं आपको बताऊंगा, बिल्कुल मत घबराओ. गैंग्रीन को कैसे ट्रीट करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा. अनहीलिंग वुंड्स, अनहीलिंग अल्सर्स जो है, डीप अल्सर्स को कैसे ट्रीट करना है वो नेक्स्ट लेक्चर को, मतलब अगस्त है ये तो, सितंबर के पहले थर्सडे को इंशाल्लाह मैं जरूर बताऊंगा. एक आता है एक सितंबर, फैंटास्टिक, सो इट्स ओनली 4 वीक्स ओनली, सो आई विल बी टीचिंग अबाउट दैट. ओके, बट ये अल्टीमेट नहीं है, प्लीज याद रखिए. ओके, रेगुलर इसको कुछ भी, लेकिन जो भी चीजें आपको अटकती है उसके अंदर मैं कोशिश कर रहा हूँ. ओके, तो हम लोग कुछ, लेखराज बेटा बुरा मत मानियो, वो बीच बीच में आता है ना तो थोड़ा सा इरिटेट हो जाता है, बट मैं प्रिपेयर नहीं करके आता हूँ कुछ भी चीजों का, जो भी है मैं पढ़ाता हूँ. प्लीज कोई भी बुरा मत मानिए अगर मैं कुछ बोल गया हो तो. हम लोग कुछ कोर्सेज भी कंडक्ट करते हैं, अगर आप चाहो तो आप डॉक्टर प्रणीता से आप कांटेक्ट में रहिए, और डॉक्टर प्रणीता, डॉक्टर प्रियंका, डॉक्टर मानसी, डॉक्टर तबस्सुम, इन लोगों से आप रब्ता कायम कीजिए. डॉक्टर प्रणीता हमारे कोर्सेज के बारे में देखती है, तो यू कैन कॉन्टेक्ट डॉक्टर प्रणीता, हर नंबर इज देयर, 777-500-6971. हम लोग लेक्चर के नीचे भी डाल देंगे. ओके, सो यू कैन कॉन्टेक्ट हर. देयर वी टीच, वी शो द वीडियो केसेस हियर ऑन दिस सोशल प्लेटफॉर्म. आई कैन नॉट टेक, आई कांट शो द वीडियो केसेस, फॉर मी इट बिकम्स डिफिकल्ट देन टू टीच. सो यू कैन कॉन्टेक्ट डॉक्टर प्रणीता फॉर दैट. थैंक यू वेरी मच वंस अगेन, थैंक यू. आप YouTube पे जरूर देखिएगा, अगर आपको बार बार देखिएगा, हम लोग ये लेक्चर्स YouTube पर परमानेंट रख रहे हैं, तो आप जरूर देखिएगा. और आपके जो भी कमेंट्स है, आपके कुछ भी क्वेरीज है, तो भी आप YouTube पर डालिएगा,
तो मैं YouTube देखता हूँ, हर एक कमेंट पढ़ता हूँ, मैं कोशिश करूंगा कि उसका जवाब वहीं पर दे दूं, अगर नहीं दे पाया तो मैं नेक्स्ट लेक्चर में जरूर दूंगा। ओके, तो आप YouTube पर जाकर दोबारा आप वही नाम से हमारा इग्नाइटेड माइंड्स बाय PHF नाम से हमारा यूट्यूब पर हमारा चैनल है, जहाँ पर हम लोग सभी डॉक्टर्स के लेक्चर्स हम वहां पर डालते हैं। ये नहीं कि सिर्फ डॉक्टर लियाकत का रहेगा, वहां पर जो भी हमारे लेक्चर्स लेते हैं उन सबके हम लोग लेक्चर वहां पर पोस्ट करते हैं। सवाल आप किसी भी लेक्चर में मेरे को पूछो, मैं आपको जरूर जवाब दूंगा। ओके, एक लेक्चर में सिर्फ सवाल जवाब पर रखूंगा, आप बिल्कुल मत घबराइए। लेकिन पहले जो मैं शेयर करना चाहता हूँ, जो मुझे लगता है इंपॉर्टेंट है, जो भी मेरा 25-27 साल का एक्सपीरियंस है और जिंदगी से मैं जो सीखा हूँ, वो मुझे कल एक सवाल पूछा था, सर आपके गुरु कौन है। वो हमको इतना नसीब नहीं था कि हमको कोई गुरु मिले मार मार के बाजू में बिठा के हमको सिखाए, ऐसे गुरु हमको नसीब नहीं हुए, क्योंकि काफी चीजें थी फाइनेंशियल प्रॉब्लम, बॉम्बे दिल्ली जाकर नहीं पढ़ पाते थे किसी के पास में, और इतना कॉन्फिडेंस भी नहीं था। मैं गांव से आया हूँ, मराठी मीडियम से पढ़ा हुआ बच्चा हूँ, तो हमको ज्यादा जो भी है जिंदगी ने सिखाया है, और पढ़ाई बहुत की हमने, और सबके लेक्चर सबके किताबें कोशिश की हमने पढ़ने की, तो आप भी हो सके उतना किताबें पढ़ी, और आपको तो नसीब अच्छा है, आपको वीडियो लेक्चर्स आपको देखने को मिलते हैं, तो आप कृपया जहां से भी आपको सीखने मिल रहा है आप ज्यादा से ज्यादा सीखिएगा। ओके, थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस। ओवर टू डॉक्टर मनीषा। यस, थैंक यू डॉक्टर याकर फॉर द वंडरफुल सेशन, एंड आल्सो यू नो इट वाज लाइक मी more about the like you know how to treat acute cases and especially in cases of fevers. I think it was a very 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 informative session. Thank you, thank you Dr. Yakar. Thank you, God bless.